जंगल की गहरी वादियों में एक बहुत ही खास और आलीशान ब्यूटी पार्लर खुला हुआ था, जिसका नाम था मिस पुष्पुष ब्यूटी क्लब। उसका मालिक कोई आम जानवर नहीं, बल्कि खुद जंगल की सबसे नखरीली, रौबदार और फैशन की दुनिया की देवी समझ जाने वाली मिस पुष्पुष बिल्ली थी। मिस पुष्पुष का लिबास हमेशा चमकता हुआ होता। वो हर सुबह अपने मखमली पंखे से चेहरा ठंडा करती, फिर मोती से जुड़ी सुनहरी हेयर बैंड लगाती और अपनी खुशबूदार फिश परफ्यूम लगाकर पार्लर में कदम रखती। उसका कानून था, मेरे पार्लर में सिर्फ वो ही आए जो 5 ताज़ा मछलियाँ ला सके और मेरे रूल्स फॉलो करें। कि पार्लर की दीवारें गुलाबी और सुनहरी रंग में थे। हर कोने में मछलियों से बने साबुन, केवी मास्क और झींगे की क्रीम लगी हुई थी। मौसीकी भी खास थी, महंगी मछली लाओ और हुस्न पाओ। उसके पार्लर के बाहर हर वक्त जानवरों की कितारें लगी रहती। हाथी रानी जब आती तो 10 मछलियां देकर सिर्फ फेस मास्क लगवाती। मोरनी जब आती तो चमकदार पर्स सजा कर जाती। लूमड़ी, हिरनी, नील गायें सबको मिस पुष्पुष ही चलाती। मगर अगर कोई गरीब जानवर आ जाए, जैसे कि खारपुष्ट, चूहा या कछुआ, तो मिस पुष्पुष नाक चढ़ाकर कहती, ओहो हो, तुम्हारे कपड़ों में तो झाड़ियों की बू है, पहले नहा के आओ। वो जानवर उदास होकर वापस लौट जाते। एक दिन जंगल में एक और बिल्ली दाखिल हुई। उसका नाम था बेला बिल्ली। बेला भी कोई आम बिल्ली नहीं थी। उसके बाल सफ़ेद और बर्फ जैसे, आंखें नीली और उसका लिबास आसमानी नीले रंग का सादा फ्रॉक, जिस पर चमकते तारे बने थे। वो नखरीली नहीं थी, बल्कि उसके अंदाज में एक अजीब सी शराफत, नरमी और दिल को छू लेने वाली मुस्कुराहट थी। उसने दरख्त के नीचे चंद लकड़ियों और पत्ते से एक सादा सा पार्लर बनाया हुआ था, जिसका नाम था बेला का ब्यूटी नखलस्तान। उसने लिखा, यहाँ हर जानवर खुश आमदीद है, चाहे एक मछली हो या सिर्फ दुआ। और उसके पार्लर के बाहर भी गरीब जानवरों की रौनक लगी रहती। अब वो सब जानवर जो मिस पुष्पुष से धुतकारे जा चुके थे, बेला के पास आने लगे। कछुए के लिए वो नरम पॉलिश इस्तेमाल करती, खारपुष्ट के कांटों को खुशबूदार तेल से चमकाती, चूहे के दांतों को साफ और सफ़ेद बनाती। बेला बिल्ली हर जानवर से बात करती, उसकी बात सुनती और मोहब्बत से पेश आती। जल्द ही उसके पार्लर के बाहर हर रोज़ एक लंबी कतार लगने लगी। मिस पुष्पुष को जब बेला बिल्ली की मकबूलियत का पता चला, वो आग बगोला हो गई। क्या ये बेला, ये सस्ती बिल्ली मेरे मुकाबले में? मेरा पार्लर, मेरा अंदाज, मेरा फैशन सबको भूल गए। वो दिन रात नए फैशन ईजाद करने लगी। केकड़ा क्रीम, झींगा लिप ग्लॉस, मछली बबल बात, लेकिन वो बात ना बने। उसने अपने अमले यानी 3 छोटी बिल्लियों को हुक्म दिया, बेला के खिलाफ इश्तहार लगाओ, बताओ कि सस्ता मतलब कम क्वालिटी। मगर जंगल में बात कुछ और हो चुकी थी। जानवरों को सिर्फ फैशन नहीं, इज्जत भी चाहिए थी, जो बेला दे रही थी। और फिर ऐलान हुआ, सालाना जंगल फैशन कार्निवल, सब पार्लर वाले शिरकत करेंगे। जानवर होंगे मॉडल्स, इनाम के तौर पर फैशन ऑफ द फर्स्ट का ताज। अब तो जैसे पूरे जंगल में हंगामा मच गया। मिस पुष्पुष ने सब अमीर जानवर बुला लिए। हिरन, नील गायें, मोरनी, ज़राफ़ा सबको तैयार करने लगी। महंगी खुशबू, फेशियल, मास्क, हर चीज़ में चमक। दूसरी तरफ बेला बिल्ली दिन रात काम कर रही थी। गरीब जानवर, चूहा, कछुआ, मेंढक, खारपुष्ट सबको संवारती, मशक करवाती, हंसना सिखाती, एतमाद बढ़ाती। आखिरकार मेले का दिन आया। रंग बिरंगी रोशनियों से सजी स्टेज, दरख्तों से लटकी झालरें, बैंड बजाने वाले बंदर,
اور سامنے بیٹھے تھے ججز، ایک دانا الو، ایک فنکار بندر اور ایک ناقد لکڑ بھگا۔ مس پش پش کی ٹیم اسٹیج پر آئی۔ ہاتھی نے سنہری ساڑی پہنی، ہرنی نے موتیوں کا دوپٹہ لیا، مورنی نے نیلگو چمکدار پنکھ سجا لیے۔ تالیاں بجی۔ پھر بیلا بلی کی ٹیم آئی۔ کچھوے نے پھولوں کا تاج پہنا، خار پشت کے کانٹے چمک رہے تھے۔ چوہا جیب میں کنگھی لیے چل رہا تھا۔ مینگنی چھوٹا پرس لے کر واک کر رہی تھی۔ اور پورا جنگل ہنس ہنس کے تالیاں بجانے لگا جب ججز نے اعلان کیا، جنگل کے فیشن سٹار ہیں بیلا کی ٹیم، کیونکہ انہوں نے فیشن میں دل کی خوبصورتی بھی دکھائی۔ مس پش پش خاموش تھی، اس کی نظریں بیلا بلی پر تھی جو اب بھی نرمی سے مسکرا رہی تھی۔ اسی رات مس پش پش چپکے سے بیلا کے پاس آئی اور کہا، بیلا، کیا تم مجھے سکھا سکتی ہو کہ حسن صرف چہرے کا نہیں دل کا بھی ہوتا ہے؟ بیلا نے اپنا ہاتھ بڑھایا، مس پش پش نے تھاما اور یوں ایک نئی شروعات ہوئی۔ اب جنگل میں ایک ہی پارلر تھا، بیلا اینڈ پش پش فیشن ود لو۔ یہاں پر ہر جانور خوشی سے آتا، چاہے ایک مچھلی دے یا بس مسکراہٹ۔ مس پش پش اب بھی اسٹائلش تھی لیکن ساتھ ساتھ رحم دل بھی۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملا، حسن صرف چہرے پر نہیں دل میں بھی ہونا چاہیے۔ فیشن وہی بہترین ہے جو دوسروں کے چہرے پر خوشی لائے۔